वेलकम बैक टू अगेन अवर यूट्यूब चैनल स्मार्ट टेक एजुकेशन। मैं आपका टेक्निकल ट्रेनर और टेक्निकल इन्फॉर्मर नितेश गाना। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो का टॉपिक है कि जो स्मार्टफोन में आने वाले चार्जिंग कनेक्टर की इशू है और इसमें लगे हुए जो सब पीसीबी है, इसके ऊपर का चार्जिंग कनेक्टर हम लोग किस तरह से आसानी से रिमूव कर सकते हैं और किस तरह से आसानी से चेंज कर सकते हैं, यह हम लोग आज देखेंगे। तो देखते हैं हम लोग किस तरह से चेंज। तो दोस्तों, अभी हमारे पास अलग अलग टाइप के सब पीसीबी है, जैसे कुछ हार्डबोर्ड के सब पीसीबी है और एक कुछ जो इसको फ्लेक्स बोला जाता है सॉफ्ट वाला, वो भी सब पीसीबी अवेलेबल है। तो और यह एक छोटे बड़े टाइप के भी सब पीसीबी अवेलेबल है। ये भी हम लोग देखने वाले हैं कि इसका कनेक्टर कैसे निकालेंगे। तो आइए देखते हैं हम लोग कनेक्टर रिमूव कैसे करेंगे और रिप्लेस कैसे करेंगे। टाका फिक्स है, जिससे हम लोग थोड़ा सा इसको यूज़ करके हम लोग इसका प्रॉपर सोल्डरिंग करेंगे कनेक्टर को। अगर इसको हम लोग टाका फिक्स से सोल्डरिंग करते हैं तो ये जब हम लोग इसको बोर्ड में फिट करते हैं तो ये अच्छे से फिक्स हो जाता है। तो देखिए, ये जो है हम लोग हीट इसका ये पोर्शन होता है साइड वाला पोर्शन, इस पर हम लोग धीरे धीरे इस तरह से ये चार्जिंग कनेक्टर इसमें लग गया। और एक बात है कि हम लोगों ने जब इसको पहले ही सोल्डरिंग कर लिया तो आपको जो इसके पॉजिटिव नेगेटिव वोल्टेज और ग्राउंड के जो पॉइंट है, ये ऑटोमेटिकली इंटरनल इसके पॉइंट अटैच हो जाएंगे इसके सप्लाई के साथ। तो और ये हम लोग इसको कनेक्टर यानी अच्छे से फिक्स हो, इसलिए इसको ऊपर से भी सोल्डरिंग करेंगे। ठीक है, इस तरह से ये कनेक्टर यहाँ अटैच हो गया। तो दोस्तों, अभी हमने देखा कि जो हार्डबोर्ड है, जो सब पीसीबी है हार्डबोर्ड का, उसका चार्जिंग कनेक्टर हम लोगों ने चेंज किया। अब हम लोग ये जो सब पीसीबी है, जो फ्लेक्स बोर्ड है और सॉफ्ट बोर्ड है, तो इसका भी कैसे आसानी से चेंज करेंगे ये देखेंगे। ये कनेक्टर भी यहाँ पे लग गया है इस तरह से, और इसका कनेक्शन भी प्रॉपर हो गया है। तो ये सॉफ्ट बोर्ड को या एसी फ्लेक्स को भी हम लोग आसानी से कनेक्टर लगा सकते हैं। अब हम लोग देखेंगे छोटे बोर्ड।
तो देखिए ये भी कनेक्टर आसानी से यहाँ पे इस छोटे बोर्ड पे लग गया है और ये इसकी फिनिशिंग भी प्रॉपर आई है। तो इस तरह से आप लोग जितने भी सब पीसीबी है स्मार्टफोन के, तो इसके चार्जिंग कनेक्टर आप आसानी से इस टेक्निक से चेंज भी कर सकते हो और रिप्लेस भी कर सकते हो। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोगों ने देखा कि जो स्मार्टफोन होते हैं इसमें लगे हुए सब पीसीबी का चार्जिंग कनेक्टर हम लोगों ने किस तरह से चेंज किया और रिप्लेस किया। तो आपको इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप मुझे डायरेक्टली कमेंट कर सकते हो, इसका रिप्लाई मैं आपको डेफिनेटली दूंगा। तो दोस्तों आपको मोबाइल रिपेयरिंग से रिलेटेड हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर के लेटेस्ट वीडियो के अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।